ये श्रीसन कंपनी के प्रोडक्ट पर कार्रवाई हो रही है, जो कि इसके लगभग 15 से ज़्यादा प्रोडक्ट होने का अनुमान है, क्योंकि कोल्ड ड्रिप सिरप पहले ही सीज करके कर दी गई थी। अब उसके बाद जो उसके अदर प्रोडक्ट हैं, इनको भी जांच के दायरे में लेकर सीज किया जा रहा है और सैंपल लेके भोपाल जांच के लिए भेजे जाएंगे। सर आखिर ये क्यों ज़रूरत पड़ी कि बाकी प्रोडक्ट्स की भी जांच करना पड़ रहा है? चूँकि उसी कंपनी से निर्मित हुए हैं, तो हो सकता है कि दूसरे प्रोडक्ट में भी गड़बड़ी मिली। अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, लैब से रिपोर्ट प्राप्त होने के बाद भी सही जानकारी सामने आएगी। पर चूँकि सरकार का आदेश है कि कोल्ड ड्रिप के अलावा और भी इस कंपनी के जितने प्रोडक्ट हैं, सभी की जाँच कराई जाए। जबलपुर में और कितने मार्केट में आप लोग और भी छापेमारी की थी, कहा जा रहा है कि जी, जो कल अन्य प्रोडक्ट हैं वो भी कुछ जी, जी। कल दवा मार्केट में भी इसी कंपनी के अन्य प्रोडक्ट जैसे कि प्रोनट सिरप के से सैंपल लिए गए थे। माल को फ्रीज भी किया गया था और इसके अलावा जो और भी अमानक प्रोडक्ट हैं, साथ में उन पे भी कार्रवाई करी जा रही है। जबलपुर में कितने डीलर हैं श्रीसन कंपनी के साथ? ये इकलौते डीलर हैं श्रीसन से। इन्हीं से जबलपुर में दवाई जाती है और इन्हीं से छिंदवाड़ा में दवाई गई हुई थी, इसलिए इन पर कार्रवाई करी जा रही है। आज ये यहाँ पर जो कार्रवाई चली किस डिस्ट्रीब्यूटर के चल रही है, कुछ नाम वगैरह इनका? ये जबलपुर के कटारिया फार्मास्यूटिकल की यहाँ कार्रवाई चल रही है। जो दवाएं यहाँ मिली हैं सर, वो किस कैटेगरी की हैं और क्या क्या नाम है? ये अलग अलग कैटेगरी की दवाइयाँ हैं, टैबलेट भी हैं, कैप्सूल भी हैं, सिरप भी हैं, सभी। तो अब इनको जांच के लिए किस तरह भेजा जा रहा है और आगे क्या कार्रवाई की? सारी दवाई जब्त करी जा रही है, जिसकी कल माननीय न्यायालय से कस्टडी भी ली जाएगी और इसके अलावा सैंपलिंग भी करी जाएगी, जिनकी भोपाल सैंपल भेजने के बाद, रिपोर्ट आने के बाद आगे कार्रवाई होगी।